गाइस आपको जानकर हैरानी होगी कि मादा बिच्छू जो है वो अपने बच्चों को जन्म देकर अपने बच्चे के लिए अपने शरीर को जब तक जीती है उसके बच्चे अपनी माँ को खाकर खत्म कर देते हैं। नंबर 2, आधी रात को जब कुत्ते रोते हैं तो क्या होता है। चलिए हम जानते हैं कि आधी रात को कुत्ते रोते हैं तो क्या होता है। आपको यही बताया जाता है जब कुत्ते रोते हैं तो आपके घर में या किसी बाहर में हानि पहुंचता है तो आपको सोचना गलत है। अगर कोई कुत्ता रो रहा है तो भूखा भी हो सकता है। और लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।